हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको जो ट्रीटमेंट बता रही हूँ वो रिनाइटिस का ट्रीटमेंट है। जैसे कि मॉर्निंग में होता है, सुबह सुबह उठ करके छींकें आना शुरू हो जाती हैं। कई बार छींक आती है, दिन में कभी भी छींकें आने एक साथ शुरू हो जाती हैं। किसी चीज़ से एलर्जी होती है तो छींक आने लगती है, डस्ट की एलर्जी की वजह से छींकें आने लगती हैं। तो उसके लिए हमें 3 कलर के स्केच पेन की ज़रूरत है, रेड कलर, ब्लैक कलर एंड ये पर्पल कलर, जामुनी कलर के स्केच पेन की। इसके लिए आप सबसे पहले जामुनी कलर का, पर्पल कलर का स्केच पेन लीजिए। इसको लेफ्ट हैंड की और राइट हैंड की अनामिका उंगली जो होती है, रिंग फिंगर, इसमें लगाना है। आपको एक रिंग बना लेना है बीच वाले जॉइंट में, ऐसे। ये बना लिया। ऐसे ही आपको राइट हैंड में भी बना लेना है। जो सेकंड रिंग आपको बनानी है वो आपको ब्लैक कलर से बनानी है। ये ब्लैक कलर लीजिए, इसी के बाजू से एक और रिंग बना दीजिए ब्लैक कलर में, इसको जोड़ते हुए। ये भी दोनों हाथ में बनानी है। और इसके बाद में आपको रेड कलर का स्केच पेन लेना है। रेड कलर का स्केच पेन लेकर के ये यहाँ पर आपको इस एरिया में जो उठा हुआ भाग है वहाँ पर रेड कलर से ऐसे करके डॉट बना देना है। और आप एक और, ये आप कलर जो है वो आप दिन में लगा के रखिए और रात के समय में आप इसी जॉइंट में, ये वाले जॉइंट में और ये वाले जॉइंट में और यहाँ पर एक सर्जिकल टेप लेकर के मेथी की कुछ दाने रख करके एक पट्टी सी बना लीजिए इतनी बड़ी, जिसको आप इस जॉइंट में और इस जॉइंट में लगा लीजिए और एक दाना रख के मेथी का यहाँ पर लगा लीजिए सर्जिकल टेप में। तो रात को आप ये करिए और दिन में आप ये कलर लगा के रखिए। आपके ये जो छींकाना है, एलर्जी है, डस्ट एलर्जी है, ये सब ठीक हो जाएगी। और ये करिए कुछ दिन, अपने जो फीडबैक है मुझे शेयर कीजिए। थैंक यू।